बड़ा होगा मैं उसके साथ जाऊंगी। अच्छा ये बात है तो चलो देखते हैं। चलो दौड़ लगाओ, चलो जोर लगा के। शेर तुम कर सकते हो, टाइगर तुम भी कर सकते हो। अरे टाइगर तुम्हारा सीढ़ी तो छोटा है। गाय मेरा सीढ़ी तो बड़ा है, आ जाओ मेरे साथ। हाँ हाँ ठीक है, मैं आती हूँ। देख लिया टाइगर, तुम मुझसे नहीं जीत सकते। शेर इस बार मैं तुम्हें हरा कर रहूंगा और गौ माता मेरे साथ जाएगी। शाबाश टाइगर, तुम इस बार कर सकते हो। तुम मुझसे नहीं जीत सकते, सीढ़ी मुझे दो। दोस्तों शेर मेरे साथ धोखा कर रहा है। आप लोग चाहते हैं गौ माता मेरे साथ जाए तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके यस लिख कर कमेंट करो। चल शेर ये सीढ़ी मुझे दे दे, अब गौ माता मेरे साथ जाएगी। हाँ टाइगर तुम्हारा सीढ़ी बड़ा है, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी।